प्यारे बच्चों, अज आपां बेटा तुहाडे लई 9वीं दा गणित प्री बोर्ड पेपर हल करांगे। मैनू उम्मीद आ तुहाडा इह पेपर बहुत वधिया होया होएगा ते तुसीं बहुत वधिया तरीके नाल सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट कीते होणगे ते तुहाडे क्वेश्चन भी सही होणगे। बेटा तुसीं अपने अंकां दा मिलान इस वीडियो नूं देख के कर लेना, तुहाडे किन्ने प्रश्न सही हन। ठीक है बेटा, करिए स्टार्ट। देखो बेटा, फर्स्ट क्वेश्चन बहुविकल्पी प्रश्न ने अपने। पहला, एक गैर सिफर प्रमेय संख्या ते अप्रमेय संख्या का गुणनफल है। की हुंदा भी गैर सिफर प्रमेय संख्या, मान लो 2 लै लिए आपां, कोई भी अप्रमेय संख्या मान लो वर्गमूल 3 लै लिए, तिना का गुणनफल की हुंदा बेटा? हमेशा अप्रमेय संख्या हुंदी है। 2 वर्गमूल 3 कड़ी संख्या है? अप्रमेय। तो इहदा सही ऑप्शन कड़ा होना सी? हमेशा अप्रमेय। ठीक है, नैक्सट क्वेश्चन 32, घात 2/5 का मुल पता करो। 32 नूं बेटा आपां किवें लिख सकते हैं? भला 32 नूं खोल दो, 2 × 4 × 8 × 16 × 32, मतलब 32 नूं आपां किवें लिख सकते हैं? 2 की घात 5। हुण जे आपां 32 की 2/5 घात लैनी है तो आपां किवें लिखांगे बेटा? 2 की 5 ਉੱਪਰ ਘਾਤ ਇਹਦੀ 2/5, ਮਤਲਬ ਗੁਣਾ 'ਚ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, 5 ਨਾਲ 5 ਕੈਂਸਲ, ਮਤਲਬ 2 की घात 2 ਰਹਿ ਗਈ, ਮਤਲਬ 2 की घात 2, ਮਤਲਬ 2 × 4। ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਉਣਾ ਸੀ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਆਉਣਾ ਸੀ ਬੇਟਾ? 4 ਆਉਣਾ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਥਰਡ ਕੁਐਸਚਨ, 3x2 − 4x − 3 ਨੂੰ x − 1 ਨਾਲ ਭਾਗ ਕਰਨ 'ਤੇ ਬਾਕੀ ਪਤਾ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਾ ਇਹਨੇ ਨਾਲ ਭਾਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਬਾਕੀ ਪਤਾ ਕਰਨਾ। ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਮਤਲਬ x − 1 = 0, ਮਤਲਬ x = 1। ਤਾਂ x = 1 ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਓ। 3x2 − 4x ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਆਪਾਂ 1 ਭਰ ਦਾਂਗੇ, −3 ਖੋਲ ਦਿਓ ਬੇਟਾ, 3 ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਤਾਂ 1 ਬਣ ਜਾਏਗਾ, −4 − 3, 3 ਨਾਲ 3 ਕੈਂਸਲ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਾਕੀ ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ ਸੀ? −4 ਆਉਣਾ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਹੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਆਏਗੀ? −4। ਨੈਕਸਟ ਗੁਣਖੰਡ ਬਣਾਓ, x²−y² ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਸੀ, x²−y² = x − y x + y। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ, ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਸਮੀਕਰਨ 2x + y = 7 ਦਾ ਹੱਲ ਹੈ? ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਬੇਟਾ? 3-1, x ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜੇ ਇੱਥੇ 3 ਭਰ ਦਈਏ 3 × 2 = 6, y ਨੂੰ ਆਪਾਂ 1 ਭਰ ਦਈਏ 6 × 1 = 7, 7 = 7 ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਇਸ ਸਮੀਕਰਨ ਦਾ ਹੱਲ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ, ਐਕਸ ਧੁਰੇ 'ਤੇ ਸਥਿਤ ਕਿਸੇ ਬਿੰਦੂ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਅੰਕ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੇਟਾ? ਐਕਸ ਧੁਰੇ 'ਤੇ ਸਥਿਤ ਕਿਸੇ ਬਿੰਦੂ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਅੰਕ x₀, ਠੀਕ ਹੈ, ਐਕਸ ਧੁਰੇ 'ਤੇ y₀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ, 2 ਸਮਾਂਤਰ ਰੇਖਾਵਾਂ 'ਤੇ ਕਾਟਮੀ ਰੇਖਾ ਨਾਲ ਬਣੇ ਇੱਕੋ ਪਾਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰਲੇ ਕੋਣਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਬੇਟਾ? ਇੱਕੋ ਪਾਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰਲੇ ਕੋਣਾਂ ਦਾ ਜੋੜ 180 ਡਿਗਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਸਾਨ ਸੀ ਇਹ ਵੀ। ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤ੍ਰਿਭੁਜਾਂ ਦੀ ਸਰਵੰਗ ਸਮਤਾ ਦਾ ਨਿਯਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ASS SSA, ਨਨ ਆਫ ਦੀਜ਼, ਜਾਂ SAS ਨਿਯਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ, ਇੱਕ ਚਤਰਭੁਜ ਦੇ 3 ਕੋਣ 75 ਡਿਗਰੀ, 90 ਡਿਗਰੀ ਅਤੇ 75 ਡਿਗਰੀ ਹਨ, ਚੌਥਾ ਕੋਣ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ਇਹਨਾਂ 3 ਦਾ ਜੋੜ ਕਰੀਏ ਆਪਾਂ, 75 ਅਤੇ 75, 150 150 ਅਤੇ 90, 240 ਹੈ ਨਾ। ਚਤਰਭੁਜ ਦੇ 4 ਕੋਣਾਂ ਦਾ ਜੋੜ 360 ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਚੌਥਾ ਕੋਣ ਪੱਕਾ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੋਊਗਾ? 120 ਡਿਗਰੀ, ਫਿਰ ਹੀ 360 ਬਣੇਗਾ ਨਾ ਜੋੜ, ਤਾਂ ਚੌਥਾ ਕੋਣ ਕਿੰਨੇ ਡਿਗਰੀ ਹੋਏਗਾ? 120 ਡਿਗਰੀ। ਨੈਕਸਟ, ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਚਿੱਤਰ ਵਿੱਚ ABCD ਇੱਕ ਚੱਕਰੀ ਚਤਰਭੁਜ ਹੈ, ਜੇਕਰ ADC 130 ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਤਾਂ CBA। ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ADC ਆਹ ਕੋਣ 130 ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਤਾਂ CBA ਆਹ ਕੋਣ ਪਤਾ ਕਰਨਾ। ਚੱਕਰੀ ਚਤਰਭੁਜ ਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਕੋਣਾਂ ਦਾ ਜੋੜ 180 ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜੇ 130 ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਤਾਂ CBA ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ? 50 ਡਿਗਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਥਿਓਰਮ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਚੱਕਰੀ ਚਤਰਭੁਜ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਕੋਣਾਂ ਦਾ ਜੋੜ 180 ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਤ੍ਰਿਭੁਜ ਆਕਾਰ ਪਾਰਕ ਦੀਆਂ ਭੁਜਾਵਾਂ 11 ਮੀਟਰ, 15 ਮੀਟਰ ਅਤੇ 14 ਮੀਟਰ ਹਨ, ਇਸ ਦਾ ਅਰਧ ਪ੍ਰਮਾਪ ਪਤਾ ਕਰੋ। ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਵੀ ਅਰਧ ਪ੍ਰਮਾਪ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, 11 + 15 + 14, ਅਰਧ ਪ੍ਰਮਾਪ / 2, ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇਸ ਅਰਧ ਪ੍ਰਮਾਪ
ए प्लस बी प्लस सी बटा दो करता अपन जोड़ करना आ जाएगा बेटा यदा चाली जोड़ करना आ जाएगा चाली भाग आप दोना करनी है तो किन्ना उत्तर आ जाएगा भी मीटर अर्ध प्रभाव करना आ जाएगा बेटा भी मीटर बी ऑप्शन के लिए सी बन जाएगी। नैक्सट त्रिभुज पी क्यू आर बिच जेकर पी कौन क्यू दोवें 50 डिग्री है पी आर 3.5 है तो क्यू आर की लंबाई की होएगी देखो पी क्यू आर पी ते क्यू दोनों कोण बराबर नहीं मतलब सम दो भुजी त्रिभुज है तो सम दो भुजी त्रिभुज के आमो सामने दिया कोणा दिया भुजावां जिहड़ियां बराबर कोण हुंदे उन्होंने सन्मुख भुजावां भी बराबर होंदियां मतलब पी क्यू पी आर ते क्यू आर की होनी है बराबर पी आर जे 3.5 है तो क्यू आर भी किनी होएगी बेटा 3.5 होएगी बी ऑप्शन सही बन जाएगी। वर्ग 15 तो 20 का वर्ग माप किन्ना है किन्ना हुंदा है किन्ना है 15 तो 20 किन्ना हुंदा वर्ग माप मतलब वर्ग आकार किन्ने का फर्क है बेटा इन्हां दे विच 5 का फर्क है ठीक है ये वर्ग आकार या वर्ग माप है इन्हां दे विच 5। जेकर प्रोबेबिलिटी ऑफ ई 0.25 है तो प्रोबेबिलिटी ई नहीं का मुल किन्ना संभावना किसी इवेंट के होन की 0.25 है तो नहीं की संभावना एक चो घटा के आ जाएगी 1-0.25 मतलब 0.75 किसी घटना के होन तो ना होने की संभावना दोहां का जोड़ एक होंदा है तो आप होने की संभावना एक चो घटा देंगे तो ना होने की संभावना अपने को आ जाएगी 0.75। नैक्सट सिलेंडर की वाकर सतह का खेत्रफल है 2πRH जेकर घन जिसका किनारा ए है दी पासमी सतह का खेत्रफल होएगा पासमी सतह का खेत्रफल कितना होता बेटा 4a2 पासमी तो 4 पासे हो जाते हैं वे तो 4a2 ये सही ऑप्शन बन जाएगी। इसका कहते घात तंकी घन मूल है ये घात तंकी रूप यदा 7 × 1/3 है की स्टेटमेंट है बेटा ये सही है। एक्स की 3 − y 3 के गुणखंड x − y² − xy + y² हैं ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इतने प्लस होना सी ठीक है। नैक्सट जेकर किसी त्रिभुज के दो कोण बराबर हैं तो त्रिभुज सम दो भुजी है ये स्टेटमेंट भी सही है क्योंकि दो कोण बराबर ने तो उन्होंने सामने कोणा दी भुजावां भी बराबर होनी है दो भुजावां बराबर हो गई तो सम दो भुजी त्रिभुज है। जेकर किसी चतुर्भुज के विकिरण एक दूजे सम विभाजित करते हो एक समांतर चतुर्भुज होंगी है ये भी की है बेटा सही। नैक्सट हीरो सूत्र अनुसार त्रिभुज का खेत्रफल ये हुंदा है ये भी सही है बेटा गोले के आयतन का सूत्र 4/3πr² है ये स्टेटमेंट गलत है किन्ना हुंदा बेटा 4/3πr³ हुंदा ठीक है ये स्टेटमेंट गलत है। नैक्सट वर्ग 10 तो 20 का वर्ग चिन्ह 15 हुंदा ये स्टेटमेंट भी सही है वर्ग चिन्ह की हुंदा भी दोनों का जोड़ करके दोनों भाग करनी सी 10 × 30 हो जाता जोड़ करके दोनों भाग कर देंगे कितना आ जाएगा 15 ही कह रहे हैं ना तो यह स्टेटमेंट सही है। नैक्सट एक सिक्के विचालन से चेता होने की संभावना 1/2 होंगी है यह भी स्टेटमेंट सही है। 64 × 1/2 का मुल है 64 कि लिख सकते हैं बेटा 8² ठीक है 64 × 1/2 मतलब 8² पावर 1/2 2 × 2 कैंसल मतलब कितना आ जाएगा 8 तो यदा मुल है जोड़ा कि आना बेटा 8 होना सी। एक बिंदु के दुआले कोणा का जोड़ किन्ने भी कोण किसी बिंदु के दुआले बन जाए उन्हों का जोड़ किन्ना होएगा बेटा 360 होएगा। नैक्सट जे त्रिभुज ए बी सी सरबंग सम है त्रिभुज पी क्यू आर दे तो ए बी की बराबर होएगी पी क्यू के बराबर होएगी। जे चतुर्भुज के सन्मुख कोणा का जोड़ डैश हो चक्री चतुर्भुज होंगी है किन्ना होंगे भी सन्मुख कोणा का जोड़ 180 डिग्री फिर वो चतुर्भुज चक्री चतुर्भुज बन जाती है। चक्कर की सब तो वड्डी जीवा नूं चक्कर का व्यास कहिंदे हन। अर्ध गोले का आयतन पता करन का सूत्र की है बेटा 2/3πr³ ठीक है। नैक्सट मूल बिंदु के निर्देशांक किन्ने होंदे ने बेटा 0 0 ठीक है। जे एक्स बराबर 2 तो वाई 1 होवे समीकरण में 2x + 3y = k का हल के का मुल किन्ना देखो भी एक्स नूं आपां भर दो 2 ते वाई नूं भर दो 1 तां 2 × 2 = 4 3 × 1 = 3 4 × 3 = 7 मतलब के दा मुल किन्ना आ जाएगा 7 आ जाएगा ठीक है। हरेक प्रश्न दे 2 अंक हन 3 अते 4 दे विचकार कोई 2 प्रमेय संख्यावां पता करो तो 3 नूं आपां किवें लिखांगे बेटा 2 पता करनी है ना तो 1 वधा के 3 3 नाल गुणा कर देंगे
मतलब कितना बन जाएगा 9/3। एवं 4 नूं भी किवें लिखांगे, पहला आपां 3 नूं लिखा सी, 4 गुण 3/3 मतलब 12/3, 12/3 प्रमेय संख्यावां किवें लिखी जाणगियां, 10/3, 11/3 ठीक है, ये इहदे विचकार प्रमेय संख्यावां आ जाणगियां ठीक है। समीकरण 2x + y = 7 दे कोई दो हल पता करो। देखो बेटा आप वाई का मुल कढ लैने, वाई कि बराबर आ जूगी 7 - 2x। हुण आप एक्स के मुल भरी आवेंगे, जे एक्स का मुल आप 0 भर दिए तो वाई कि हो जूगी 7 - 0 मतलब 7 हो जूगी, जे आप एक्स का मुल 1 भर दिए तो वाई कि हो जूगी 7 - 2 = 2 अच्छा 2 कढ़ांगे 5 मतलब ये मुल आ जाएंगे एक्स 1 वाई 5 x 0 y 7 ठीक है। दो मुल दिते गए चित्र में L1 L2 के समांतर है, एम ए काटवीं रेखा है, संगत कोणों के कोई दो जोड़े लिखो। संगत कोणों के जोड़े कड़े ने बेटा, कोण 1 ते कोण 5, कोण 4 ते कोण 8, कोण 2 ते कोण 6, कोण 3 ते कोण 7, ये कड़े कौन ने संगत कोण ने। डायग्राम दे विच जेकर ओ ए बराबर ओ बी होवे, ओ डी बराबर ओ सी हो तो सिद्ध करो सरभंग सम है। देखो बेटा दो तो आपां नूं आ तां बराबर ही दे रखियां, आ बराबर कर देंगे, यह तो दिता है लिख देंगे, उदों बाद इहनूं 1 मान लो, इहनूं 2 मान लो, आ जिहड़े दिते होए ने तां दिता है च लिखे जाणगे, उदों बाद लिखांगे कौन 1 बराबर कौन 2, क्योंकि किहड़े कौन ने बेटा ये शिखर सन्मुख कौन ठीक है। फिर तीन चीज़ां बराबर हो गईयां, एस ए एस नियम अनुसार यह दोनों त्रिपजां की हो जाणगियां सरभंग सम ठीक है। आ भी सौखा ही सीगा बेटा, आ दोवें आपां नूं बराबर दे रखियां ने भजावां ठीक है, दिता है आ कोण 90-90 डिग्री दे बराबर हो जाएंगे, तीजा कोण इहनूं 1 मान लोंगे, इहनूं 2 मान लोंगे, ये कौन कोण ने शिखर सन्मुख कोण, तो यह बराबर हो जाएंगे, कौन सरभंग समता नियम लग जू, ए एस ए सरभंग समता नियम अनुसार आ दोनों त्रिपजा की हो जाएंगियां सरभंग सम। उदू बाद आप लिख सकते हैं सरभंग समता तो बाद ओ ए बराबर ओ बी ठीक है, सी पी सी टी, जे ओ ए बराबर ओ बी है तो वह मतलब की है रेखा सी डी ए बी समदभाजित करती है। नैक्सट क्वेश्चन दे विच की सी, ये कोण आपां नूं 69 दिता होया, ये 31 दिता, तो आह कोण कितना हो जाएगा बेटा 180 चों घटा देंगे ना इहदा जोड़, इन्हां दोहां दा जोड़ कितना हो जाएगा 100, तो कोण ए आ जिहड़ा 180 चों घट जाएगा, 180 - 100 मतलब 80 डिग्री, कोण ए 80 डिग्री, पर कोण ए बराबर कोण डी, क्यों भी क्योंकि यह एक ही चक्करखंड विच बने कोण हन, एक ही चक्करखंड विच बने कोण की हुंदे ने बराबर, इसलिए कोण डी भी कितना हो जाएगा 80 डिग्री, जे कोण ए 80 डिग्री है तो कोण डी भी कितना हो जाएगा 80 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि एक ही चक्करखंड विच बने कोण बराबर हुंदे हन। नैक्सट क्वेश्चन, एक पासे नूं एक बारी उछाले जाण ते एक अभाज संख्या प्राप्त होण दी की संभावना है। देखो बेटा नतीजे की आ सकते ने पासे नूं उछालण ते, 1, 2, 3, 4, 5 ते 6 इन्हां दे विचों कोई आ सकदा, जे आपां पासे नूं उछालांगे तां देखो टोटल किन्ने हो गए इह 6, कुल परिणाम किन्ने हो गए 6 हो गए। आपां अज संख्यावां किहड़ियां ने 1, 2, 3 ठीक है, संभावना की होजू अनुकूल परिणामां दी संख्या वटा कुल संभव परिणामां दी संख्या, अनुकूल परिणाम किन्ने हो गए 3, कुल परिणाम किन्ने हो गए 6 मतलब 3 * 3 = 3 × 6 संभावना किन्नी होजूगी बेटा 1/2, 1/2 आंसर इहदा आउणा सीगा ठीक है। नैक्सट, एक चतुर्भुज के अंदरूनी कोणों का अनुपात 3:5, 5:9, 13 है, इसके सारे कोण पता करो। पहला आप कोण मान लाँगे, अनुपात दिते ने तो आप किसी कॉन्सटेंट वेरीएबल में मल्टीप्लाई कर देंगे, 3x, 5x, 9x, 13x कोण ने तो इन्हों का जोड़ा जोड़ा वो कितना होगा बेटा 360 डिग्री होगा ठीक है, 360 होएगा ना, तो जोड़ कर दो 5 ते 3 = 8, 3 * 17 = 13 किन्ने हो गए भी 30x, 30x = 360, तो x = 360/30 जिन्हों 0 कट देंगे x किन्ना आ जाएगा बेटा 12 ठीक है। इतने भर देंगे फिर आप पहला कौन बारो तीया 36, दूजा बारो पाँचा 60, तीजा बारो ना 108, चौथा भी 12 - 13 गुणा कर देंगे किन्ना आ जाएगा 156 ठीक है, ये अपने कोण आने से चारे। अगला भी नैक्सट, गुणनखंडीकरण करो, ये भी सौखा ही सी,
किमें कर सकते 64 नूं किमें लिख सकते हैं बेटा ए क्यूब दे विच आपां 8 8 सॉरी 4 4 ते लिखांगे ना चौकी चौकी 16 चौका 64 4 ए दी 3 27 नूं किमें लिखांगे 3 3 बी दी 3 3 दी 9 3 27 अगे माइनस 3 ए स्क्वायर वी ठीक है ए स्क्वायर मतलब वो खोल के ही लिखूंगा मैं ए स्क्वायर मतलब चौकी चौकी 16 16 ए स्क्वायर बी किन्ना भी अपने को 3 बी है प्लस दे विच 3 ए बी स्क्वायर मतलब बी स्क्वायर मतलब 9 बी स्क्वायर ठीक है एवें लिख सकते सी इहनूं आपां खोल के हुण अपने को तत्समक बनता बेटा ए दी 3 माइनस बी दी 3 माइनस 3 ए स्क्वायर बी प्लस 3 ए बी स्क्वायर ठीक है ये किहदा तत्समक बनता है ए माइनस बी दी 3 का बनता है ठीक है ए माइनस बी दी 3 का बनता हूँ ए अपने को 4 ए है बी अपने को 3 ए है मतलब ये कि बन जाएगा 4 ए माइनस 3 बी दी 3 तेन खोल के लिख देंगे आप 4 ए माइनस 3 बी 4 ए माइनस 3 बी 4 ए माइनस 3 बी ए आंसर यदा आना सी ठीक है अगे मिलान करो ये आसान नहीं सी बेटा बहुत बच्चे ने गलत किए ने एक्स दी 3 पी 2 का मान जदों पी एक्स बराबर एक्स दी 3 हो 2 भर देंगे 2 दी 3 हो जाएगा 2 दूनी 4 दूनी 8 तो यह मिलान तीजे ना होना सी एक्स स्क्वायर माइनस 3 एक्स के गुणखंड ये एक्स बार कट लाँगे तो एक्स माइनस 3 बच जाएगा की गुणखंड बन गए एक्स एक्स माइनस 3 पी एक्स 2 एक्स माइनस 3 की सिफर तो 2 एक्स माइनस 3 की सिफर भी बराबर 0 कर दो एक्स बराबर 3 बटा 2 की है सिफर ये 3 बटा 2 ये मिलना सी नैक्सट एक रेखी बहुपद सिफर की गिनती कि होंगी भी एक तो यह सही मिलान होना सीगा उद रेखी कार्टिजन समतल च दर्शाने से आसान से तुम दर्शा ले होंगे ठीक है नैक्सट क्वेश्चन भी ये भी सौखा सी आ देखो एक्स से 50 डिग्री का कोण की ने शिखर सन्मुख ने इस करके एकांतर कोण ने सॉरी एक्स से 50 डिग्री तो एक्स कि बराबर हो जाएगा 50 डिग्री क्योंकि एकांतर कोण की होंगे ने बराबर ठीक है उदू बाद 50 ते वाई का जोड़ तो 127 ये भी किहड़े ने कोण ने बेटा एकांतर 50 प्लस वाई कि बराबर होगा फिर 127 दे क्योंकि एकांतर कोण बराबर होंगे ने वाई बराबर कि 127 माइनस 50 मतलब वाई कि हो जाएगी 77 डिग्री ठीक है नैक्सट क्वेश्चन भी सौखा ही सी आह कोण जिहड़ा ई ते बनया ते ए ते बनया ए दोनों एकांतर कोण बन जाते हैं तो यह कोण किन्ने का हो जाऊगा बेटा 35 का ठीक है आपां पता करना सी डी सी ई आह वाला जिहड़ा कोण सी ते बनया ठीक है तो तिने कोणों का जोड़ 180 होएगा 53 प्लस 35 प्लस सी जिहड़ा कोण आपां पता करना कोण सी बराबर किन्ना 180 दे 88 प्लस कोण सी बराबर 180 दे कोण सी बराबर 180 माइनस 88 ठीक है बेटा जो इन्हों घटा कर देंगे कौन सी अपने को आ जाएगा 92 डिग्री आ जाएगा ठीक है कौन सी अपने को अगे बेटा अपनी रचना सी ये भी बहुत आसान सी तुसी कर ली होएगी नैक्सट क्वेश्चन उस त्रिभुज का खेत्रफल पता करो जिस दियाँ दो भुजावां 18 ते 10 हन परमाप पैना है देखो बेटा दो भुजावां 18 ते 10 ने तो तीजी भुजा परमाप चो निकल के ए अपने को 18 दिता बी अपने को 10 दिता तो सी किन्ना हो जाएगा परमाप चो कढ़ देंगे इन्हों का जोड़ 18 ते 10 का जोड़ किन्ना हो जाएगा 28 किन्ना आ जाएगा बेटा कटा के 14 तीजी भुजा किन्नी आ जाएगी 14 तो उदू बाद पर परमाप कढ़ना सी देखो फिर किमें निकलेगा ए प्लस बी प्लस सी आप 14 क्ढ़ीए बटा 2 किन्ना आ जाएगा जोड़ 28 28 ते 10 38 ते 4 42 बटा 2 अपने को किन्ना आ जाएगा बेटा एस किन्ना आ जाएगा 21 ठीक है एस अपने को 21 आ गया उदू बाद फार्मूला लाना सी एस एस माइनस ए एस माइनस बी ते एस माइनस सी ठीक है एवें आप त्रिभुज का क्षेत्रफल जिहड़ा वह कढ़ सकते सी इहदे लई भी बेटा आपां नूं ए दिता बी दिता सी दिता पहला आप एस कढ़ांगे ठीक है ए प्लस बी प्लस सी बटा 2 ठीक है उदू बाद फिर आप हीरो का सूत्र ला के त्रिभुज का खेत्रफल कढ लाँगे उदू बाद बेटा आप गुणा कर देंगे हरेक छतरी दे विच दो रंग के कपड़े लगे ने तो पांच गुणा करके अपने कोले
एक रंग है जिहड़ा उहदा कपड़े का माप पता लग जाए भी किन्ना लग गया। ठीक है, नैक्सट क्वेश्चन भी ये भी सौखा ही सी। रोलर एक रोलर का व्यास 84 सेंटीमीटर है, ऊंचाई 120 सेंटीमीटर है। एक खेड के मैदान में एक बार समतल करने 500 चक्कर लगाने पैंदे हैं। खेड का मैदान मीटर की दो विच पता करो। पहला बर्द व्यास कढ लांगे आर कितना हो जाएगा बेटा 42 सेंटीमीटर, ऊंचाई एच अपन कितनी दे रखी 120 सेंटीमीटर। ठीक है, तो आप खेड के मैदान में समतल कर रहे हैं, मतलब जोड़ा वह पहिया है वह नीचे लग रहा, मतलब वो की है बेलन की पासमी सतह का खेत्रफल, तो आप कढ़ लाँगे 2πr h। ठीक है, तो किन्ने चक्कर लगा भी 500, तो आप 500 ना गुणा कर देंगे। ठीक है, अपने को सेंटीमीटर की दो दे खेत्रफल आ जाएगा, बाद मीटर की दो दे कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है बेटा, नैक्सट क्वेश्चन भी 8 मीटर लंबा 6 मीटर चौड़ा तो 3 मीटर डूंगा एक घना विकार टोआ पुटन के लिए 30 रुपए प्रति घन मीटर की दर न होने वाला खर्च पता करो। कि हुंदा भी घना विकार टोआ पुटना है, मतलब आपां नूं आयतन चाहिए है। आयतन किहदे बराबर हुंदा, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा उचाई। घनाव का आयतन ये बराबर हुंदा है, तो 8 × 6 × 3 8 × 6 = 48 × 3 38 = 24 2 + 4 = 12 ते 2 = 14। ठीक है, 144 मीटर की 3 आ जाएगा। ठीक है, खर्च कितना आ जाएगा बेटा, 3 गुणा कर देंगे, खर्च किमें निकलेगा 144 × 30 0 × 4 = 12 1 + 4 = 12 13 इन्ना आ जाएगा 4320 रुपए खर्च आ जाएगा। अगे भी छटग्राफ बनाना सी, ये बहुत आसान सीगा क्वेश्चन 6 अंकों लिए तुहानू आया सी। नैक्सट क्वेश्चन भी 30 बच्चों तो यह पूछा गया कि पिछले हफ्ते उन्होंने किन्ने घंटे तक टीवी के प्रोग्राम देखे, प्राप्त परिणाम ये सीगे। ठीक है, वर्ग चौड़ाई 5 लैके वर्ग अंतराल 5 to 10 तक इन अंकड़े का एक वर्गीकृत वारंवारता वंड सारणी बनाओ। ठीक है, तो भी सौखा सी, 0 to 5 तक लेना सी पहला, 5 to 10 तक, फिर 10 to 15 तक, 15 to 20 तक। ठीक है, ये आ जाना सी 0 to 5 तक किन्ने आए थे बेटा 10, इतने 13, इतने 5 आ गया सी, इतने कितना आ गया से अपने को 2। इन्होंने पूछा क्वेश्चन किन्ने बच्चों ने हफ्ते 15 घंटे तो ज़्यादा टीवी देखा, बेटा 2 बच्चों ने। ठीक है, ये सी अपना 6 अंकों का लास्ट क्वेश्चन, तो ये सी बेटा अपना पेपर 9वीं का मैथ प्री बोर्ड पेपर। तो तुम मैं उम्मीद है भी अपने अंकों का मिलाना जोड़ा कर लिया होएगा। थैंक यू बेटा।